नमस्कार दोस्तों, ये है राप्ती सागर सुपरफास्ट एक्सप्रेस गोरखपुर तिरुवनंतपुरम जा रही है। डालीगंज लखनऊ से निकली है। डालीगंज क्रॉसिंग लखनऊ है। संतोष सिंह लखनऊ से गोरखपुर तिरुवनंतपुरम जा रही है राप्ती सुपरफास्ट एक्सप्रेस। लाइक कमेंट करें, शेयर करें। सपोर्ट करें आप लोग, लाइक कमेंट किया करें। फिर मिलते हैं।